ये एक और शॉपिंग मॉल, बहुत बढ़िया वेस्ट साइड शॉपिंग मॉल। ये मेट्रो से ही जुड़ा हुआ है, मेट्रो के साथ ही इसकी एंट्री है। बहुत ही खूबसूरत है मॉल ये, देख के भी दिल खुश हो जाता है। यहाँ शाम के टाइम बहुत अच्छा लगता है। बहुत ही शोरूम, अच्छे शोरूम यहाँ पे। KFC का, बीकानेर हुंडई, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही खूबसूरत शॉपिंग मॉल सिनेप्लेक्स में। यहाँ यहाँ पे बहुत चहल पहल रहती है। रोहिणी का बहुत ही, जिसे कहते हैं, एक चहल पहल वाला इलाका। शाम के टाइम तो बहुत ही रौनक रहती है, पूरा चमचम चमकता रहता है शहर ये। शॉपिंग मॉल, खूबसूरत पार्क, लॉन है। शॉपिंग मॉल, जापानीज पार्क को जाता हुआ रोड है, बहुत ही खूबसूरत रोड।